नाम है शगुन सेगन। अंदर तीन जजेस बैठे हैं, क्या बोलते हो? देखते हैं अभी अंदर क्या होता है। अभी तक वो ऐसे एक्साइटमेंट नहीं आया पूरा, और अभी फीलिंग हिट नहीं हुई। मतलब आज सवेरे हिट हुई फीलिंग, हिट कराते। हाय हाय शगुन। शगुन तुमने अपने फॉर्म में लिखा मेरा नाम है सेगन, शगुन सेगन। वो एक्चुअली सिर्फ अटेंशन थोड़ा ग्रैब करने के लिए। मुझे पता है तुम्हारे बारे में कई चीजें हैं जो सिर्फ अटेंशन ग्रैब करने के लिए दिख रहा है मुझे। उस मोमेंट पे सिर्फ अपना जो नाम है वो अच्छी तरह से प्रेजेंट कर सकूं, तो इसलिए वो ऐसे किसी को हिट करे। तेरा नाम पसंद नहीं तेरे को? बिल्कुल, बहुत ज्यादा पसंद। तो फिर अच्छी तरह से प्रेजेंटेशन की रिबन बांधने की क्या जरूरत पड़ी तेरे को? दाढ़ी इसीलिए बढ़ाई है ना तूने? नहीं, दाढ़ी तो अभी बढ़ रही है क्योंकि वो चोटी बनानी है मेरे को वापस। शगुन सेगन तुम्हारा नाम तुम्हें पसंद नहीं है, तुम्हारे बारे में इंटरेस्टिंग चीज़ें और क्या? मैं बहुत ज़्यादा ट्रैवल करता हूँ। आई हैव बीन लाइक मैं पूरा इंडिया ऑलमोस्ट घूम चुका हूँ। अकेले या दोस्तों के साथ? अकेले अकेले पूरा। जब तुम्हें अकेले घूमने का इतना शौक है और तुम घूमते हो, रोडीज़ की ज़रूरत क्या तुम्हें? रोडीज़ इसलिए कि ये एक अकेली मेरे को ऐसी चीज़ लगती है जिससे मेरा जो एक्सपीरियंस है वो मैं शो कर सकता हूँ। अब ऑफिस में जाके मैं किसी को बोल नहीं सकता, मेरे इंटरव्यू में जाके कि हाँ मैंने इतना इतना घूमा है, मैंने इतना इतना कर चुका हूँ करके, मैं यहाँ एडजस्ट कर सकता हूँ चीज़ें, ये कर सकता हूँ, क्योंकि उनके लिए वो चीज़ मैटर नहीं करती। उनके लिए ये मैटर करता है कि मैं कंप्यूटर सामने रख के कितनी कोडिंग कर सकता हूँ एक दिन में और कैसे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ, वो भी किसी क्लाइंट की जो बाहर बैठा हुआ है। तेरा बिगेस्ट फियर है माई लाइफ गेटिंग स्टैग्नेट एंड मोनोटोनस? यस। और तेरी जॉब क्या है? जॉब इज टेक्निकल एसोसिएट है ना। हाँ, दिन भर कंप्यूटर के सामने बैठता तू? हाँ। काफी लोग का पता नहीं, आई विल से it's a boring and stagnant very boring, life very boring, right? very boring the biggest fear that you have is a boring and stagnant life yet kitne mahine se kar rahe the job? 1 saal ho gaya, 1 saal waste kiya, to quit kab karega? ek aur saal baad likha tune? ha kyunki 2 saal ka bond hai, 2 saal apni zindagi ke 2 saal to ek boring aur stagnant job mein de raha hai, hafte ke 5 din subah 9 se sham ke 5 baje tak barbaad kar raha hai tu apni zindagi। aapki jo job hai usme you're only required to sit in front of a computer and not really interact with other people, there's no presentation, nothing, analysis, ek aad call hota din bhar mein aur kuch nahi। I think you're a loner, aap sirf akele rehna pasand karte kyunki aapko log shayad accept nahi karte, uske liye aapne apna ek cool image apne man mein bana liya hai, baal aapne bada liye hain, tattoos aapne kara liye hain, aakhri fasal bachi hai isliye badhaye। All of this is an image that you're portraying to yourself that you're a recluse traveler, tattooed, creative, cool dude, vagabond, creative, you're not, you're stuck in a job that you hate and you're still okay with doing it for another year। yeah, cuz so you're not recluse। Shagun, I think I've figured out something about you। okay, would you cheat in an entrance exam? Tune likha considering this as the entrance exam for roadies, I'm cheating at work। yeah, you've made it very clear that aapke liye ye ek entrance exam hai, haan ji, aur aap is pe cheat karenge। Segan, Shagun Segan, date of birth 18 September every year, yeah, valid two wheeler license, absolutely, the cops in Pune suck, sex always with protection, I am male। tab main aise ekdam aise it was ekdam aise bounce har cheez aise aa rahi thi mujhe ki ye likho ye likho ki somehow grab the attention cause tab to yehi mere usme image tha। I got it, that's cheating, that's not you। ye form aur ye form ek aadmi ne likha, ha tune likha, ha maybe the things that were asked in that I couldn't be that creative in that। तू शुरुआत में ही तूने क्रिएटिविटी अपनी दिखा दिया, दैट यू आर पॉसिबल, इट्स पॉसिबल फॉर यू टू बी क्रिएटिव, इफ इट वाज देन व्हाट हैपेंड हियर? सो मे बी द क्रिएटिविटी ओवर इन द क्वेश्चंस एंड दिस थिंग वेंट अ लिटिल बिलो। क्या बोल रहा है यार, क्या बोल क्या रहा है तू, कि उसमें बहुत ज्यादा हो गई थी क्रिएटिविटी, ओवर क्रिएटिविटी फ्लो हो गई। यहां क्या क्रिएटिविटी दिखानी है तेरे को? तो वही तो अटेंशन लेना था, क्योंकि तब ये था, वही मैं कह रहा हूं तेरे को, तू समझ नहीं रहा मेरी बात बेवकूफ। तू अटेंशन लेने के लिए यहां बैठा हुआ कि मैं इनका अटेंशन कैसे लूं? Understand that that constitutes cheating and faking in this room. Understands that that will get you out of this room in 10 seconds and not get you selected. Do you get it? That is. तू पास किया इलेक्ट्रिकल एग्जाम, इतना बेवकूफ है तू? How many times do I have to repeat myself? That I you say I faked it over there? What? That I faked it in the two forms, but I have not. No, it's not just here. Everything that you're saying here, I think you're faking. No. Your lifelong pursuit of trying to appear cool to people has brought you here. Yes. Nothing else. तूने angels and demons पढ़ा है? हाँ जी। अब मेरे को ये left पे जो तेरा ये जो tablet। Ambigram। हाँ। उधर से उसके बाद ही मतलब। हाँ, उसके बाद ही। अच्छा। Shagun। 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 It is the ambigram of my name। Seriously तूने अपना नाम गुदवा दिया क्यों? अब ambigram उस time। ambigram किसी को पता नहीं था।
अभी जब आई थी एंजल्स एंड डीमंस और मतलब तो एम्बिग्राम बस इन नॉर्मली कैन यू शट अप फॉर अ बिट मैं बोल रहा हूं नॉर्मल नहीं रहना है शट अप आई वांट अ ब्रेक ओके पुट योर एल्बोस अप योर टू स्टार्स देयर और व्हाट इज इट स्टार्स या दे मस्ट हैव अ डीप मीनिंग व्हिच इज गोइंग टू थिंक अबाउट राइट नाउ नहीं डीप मीनिंग नहीं बिकॉज वो ऐसा था कि अब एल्बो पे क्या बनाना वेब वाज वेरी कॉमन एल्बो पे क्या नो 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 लिसन लिसन टू व्हाट ही सेइंग ओके आई लाइक कूल भी बोल दिया जस्ट रिपीट व्हाट ही जस्ट सेड रिपीट इट एल्बो पे जो क्या बनाऊं वेब बनाना था बट वेब बहुत लोगों का देख चुका था मैं तो मेरे को कुछ अपना अलग करना लाइफ में तेरी यही स्टोरी है शगुन नाउ डू यू सी अदर पीसेस फॉलिंग इन प्लेस फॉर यू यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से It is true, right? And I'm saying, तेरे life में तू सिर्फ दिखाना चाहता है कि तू cool है, तू cool है नहीं. Therefore, you cannot be real. You spent your entire life yourself in the head and अपने self image में तूने. अगर यही चीज़ तेरा घुटने पे होती ना, यही चीज़, I would respect that. और covered. You know what? You've done it for yourself. हाँ. हाँ ये तो दिखाने के लिए. बाकी क्या है? बाकी क्या है? ये कौन सा है? This is a Grim Reaper on the bike. And this was कि मैं जो bike rides करता हूँ उसके लिए इस साल tattoo चाहिए था and उसके ऊपर है I got laid क्या bike rides करता तो ऐसा tattoo उसको symbolize करने के लिए tattoo चाहिए था bike तेरे को हाँ मेरे को इसके हिसाब से इसके बारे में सबसे interesting चीज़ है इसकी bike ride अगर ये bike में अकेला घूमने रहा है तो लोगों को पता कैसे चलेगा कि ये bike में घूमता है कैसे What is this tattoo? I actually have massive bike Hello, under my belt, I have 40,000. I am under my belt, yeah. That's me. Because I'm a star. No. And I bet you expected web. I'm full of surprises, yeah. And if you don't know my name, read it. Read it. Read it. Read it. Your other tattoo is feeling left out. Yeah. Yeah. Tell me what pathetic attempt at coolness resulted in that. पहले तो ये बताओ तुम्हें बुद्धिज्म के बारे में क्या पता है? बुद्धिज्म के बारे में हाँ राइट क्या पता ओम मणि पद्मे हम व्हाट इज दिस कैन यू ट्रांसलेट दैट फॉर मी इट्स सिंबलाइजेस लाइक सिक्स डिफरेंट व्हाट डज इट मीन क्या बोलते हैं ओम ओम इज जेनरोसिटी म इज ब्लेसिंग नी इज विजडम प द एंड मे हु टोल्ड यू दैट विकिपीडिया विकी योर फ्रेंड कंप्यूटर योर ओनली फ्रेंड इज दिस हीनयान और महायान दिस वन महानयान Yeah. Do you have any idea what you're talking about? Put you have smoke, sir. No, I take this personally, brother. Yeah, that's no, I take I this personally, no not because I'm a religious guy. Okay. I'm just allergic to This is actually the pits of trying to be cool and deep without no. understanding the meaning of both words. You're fooling people about your in-depth spirituality. But मैं किसी को ये बोलता नहीं कि मैं बुद्धिज्म बिलीव करता हूँ मैं ऐसा हूँ क्यों टैटू कराया क्योंकि जो फीलिंग ओम मणि पद्मे हम गाने से आती है क्या फीलिंग आती है कौन सा ओम मणि पद्मे हम इज नॉट अ सॉन्ग फर्स्टली cuz I have it on a song in chants of Tibet इसलिए और वो मैं सुन रहा हूं 4 साल से तो and something spiritual I wanted so you know Shagun there's one thing for you consistent in your fakeness in your stupidity you're consistent मगर जरा भी थोड़ा लगता नहीं कि यार यहां कुछ होगा बात घूम फिर के वहीं आ जाती है यू जस्ट इग्नोरेंट यू हैव नथिंग यू हैव नथिंग डू यू नो व्हाई यू रोम अराउंड Alone on a bike is because nobody will come with you. ये पढ़ो. Vagabond. Yet I miss home. Think a lot. Yes. Yet confused. Creative. Yet caught in the wrong job. Planner. Yet laid back. I have described him. I have a new definition. Shagun Segan. Boring yet uninteresting. Talks a lot yet says nothing. Fake yet wannabe. This describes you. In fact, you should tattoo it. Tattoo it. If I can do roadies, I will. That is the most wannabe thing you've said yet. Thanks. Okay, I can just. Yes. He's so creative. He just created no, a new language. नहीं मेरे को ऐसा और. He already understands himself. चल यार चल तू निकला. वो तो मान लिया कि ने जो सोच किया वो यहाँ पे वो तो नहीं होता है क्योंकि मैंने कल बैठ के अपनी एक. Segan, Shagun Segan, out. Steve. Get out. Okay. Off. Thank you so much. Oh. Segan, Shagun Segan, कैसा रहा? बहुत जम के मारी है, बहुत बुरी मारी है। चलने में तो पूरी जिंदगी निकल जाने वाली है अभी। Shagun, इधर से भागो। ग्रो पेरो, मैन। लोगों को दिखाने के लिए अपनी जिंदगी बर्बाद कर दिया तूने। Don't you lose another year? Go for it, man. जो करना करो।